जब भी इस टाइप की सीरीज दे रखी हो तो उसके फैक्टर कर लो, इसका डिफरेंस 1 का हो तो 1/3 मल्टीप्लाई 1/4 प्लस 1/4 मल्टीप्लाई 1/5 प्लस 1/5 मल्टीप्लाई 1/6 प्लस 1/6 मल्टीप्लाई 7। आपको क्या करना है, पहले वाली संख्या उठानी है और लास्ट वाली संख्या उठानी है, उनका डिफरेंस कर लो, वही हमारा आंसर होगा। 7-3 आपका हो गया जी 7-3/21, इसका मतलब 4/21 हमारा आंसर होगा। अब ये समझ में आ गया हो तो इसका आंसर जल्दी